अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जड़ी बूटियाँ और उनके खवास के साथ आपका मेज़बान मोहम्मद गयूर हयात हाजिर है। आज हम जिस जड़ी बूटी की बात करेंगे उसका नाम है आनाब। बदलते मौसम के साथ नज़ला, ज़ुकाम और खांसी का होना एक आम सी अलामत है। कर ये आम अलामत बहुत परेशान करती है, तो इसके इलाज के लिए आनाब बेहतरीन चीज़ है। आनाब के 8 या 10 दाने रात को पानी में भिगो लें, सुबह इस पानी को उबाल लें और उसके बाद छान कर हस्बे ज़रूरत चीनी डालकर इसको पिएं तो नज़ला, ज़ुकाम और खांसी से निजात हासिल करें। इसके साथ ही अपने मेज़बान को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।